Oh my god. This anti-cough shot is full of vitamin C. It has anti-inflammatory properties and it is full of warmth. आपका किचन इज़ द बेस्ट फार्मेसी स्पेशली फॉर दिस विंटर। अगर आप रोज़ इसको फ्रेशली प्रिपेयर नहीं कर सकते तो देन डू ट्राई दिस हैक। आइस क्यूब्स में सेट करके फ्रीज़ कर दीजिए और रोज़ 1 से 2 क्यूब लेके पानी ऐड करके कंज्यूम करिए।